أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل القرآن امید دعا ہے کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہیں اور ایمان کے بڑھتے ہوئے درجوں پر ہیں انشاءاللہ اینڈ آئی ہوپ آپ سب نے ریویژن بھی کیا ہوگا کل فرائیڈے ہے الحمدللہ اٹ واز آف اینڈ آئی ہوپ کہ آپ سب جو ہے قرآن کی تلاوت اس کے حق کے مطابق کر رہی ہیں انشاءاللہ الحمدللہ تو آج انشاءاللہ ہم ایک اور سورہ دیکھتے ہیں الحمدللہ وہ ہے سورہ المطففین اس کے آیت نمبر 1-12 دیکھیں گے انشاءاللہ میں اس کی پہلے تلاوہ کروں گی تلاوہ کے دوران ہر ایک لیٹر پہ کانسنٹریٹ کریں اور دیکھیں کہ کون سی رولنگ کہاں پر اپلائی ہو رہی ہے اس سے آپ کو تجوید اور بہتر سمجھ آئے گی انشاءاللہ تو لیٹس سٹارٹ انشاءاللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَظُنُّ أُولَئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ كَلَّا كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم الحمد للہ بہت ہی آسان ہے کوئی نیو تجوید رولز بھی نہیں ہے تو انشاءاللہ ہم اس کی ایک بار تجوید کو دیکھیں گے اور بہت ساری پریکٹس بھی کریں گے انشاءاللہ تو نمبر ون کو دیکھتے ہیں ویل للمطففین ویلو واو کے لیے ہونٹوں کو گول کریں اس کو دانتوں کا استعمال کر کے وا نہ پڑے وا یہ کائنڈ آف ساؤنڈ نہیں آئے گی وا والی واو اوکے ہونٹوں کو گول کریں گے اور اوپن کریں گے وا یا یہاں پر یا ساکن جو ہے وہ یا لین ہے تو آئی کی ساؤنڈ آئے گی اس کو ویل نہ پڑے اے کی ساؤنڈ نہیں آئے گی آئی وائی اوکے ویلن لام پہ ہے ضمتین تنوین کے بعد جب لام آتا ہے تو ہم ادغام وتاؤٹ غنہ کرتے ہیں یعنی ادغام ہوگا مرجنگ ہوگی تنوین کے اندر جو نون ساکن ہے وہ لام سے مرج ہوگا لیکن اس طرح کے نون ساکن کی جو صفات ہے غنہ کی وہ بالکل بھی باقی نہیں رہے گی ہم نون ساکن کو تنوین کے اندر جو نون ساکن اس کو نہیں پڑھیں گے لام کو تجدید کے ساتھ پڑھیں گے ویلل اوکے لل لام پر ساکن ہے جھٹکا نہ دے ویلل نہ پڑھیں اکثر میں نے دیکھا سسٹر اس طرح کرتی ہیں کہ لام جب بھی آتا ہے ساکن پر اس پہ قلقلہ کرتی ہے نہ کریں صرف قطب جد قف طبا جیم دال پر ہی قلقلہ ہوگا باقی سارے لیٹرز کو اطمینان سے پڑھیں گے انشاءاللہ ویلل مطو تو ایک ہیوی لیٹر ہے لیکن کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ جب لیٹر تو یا کوئی اور حروف مستعلی ادا کرتے ہیں تو اس کے آگے اور پیچھے کے لیٹرز جو اگر لائٹ لیٹرز ہوں وہ بھی کبھی کبھی ہیوی ہو جاتے ہیں لیکن اس طرح نہیں کریں گے دھیان سے پڑھیں گے ہیوی لیٹر کو ہی ہیوی پڑھیں گے انشاءاللہ
वैलुल लिल मुतफ़िफ़ीन, इसको मुतफ़िफ़ीन यानी तो को हैवी करने के लिए मीम को फा को हैवी ना करें इंशाअल्लाह। लिल मुतफ़िफ़ीन, ये फा पे तजदीद है, थोड़ा सा एम्फसाइज करके स्ट्रेस के साथ पढ़ेंगे। इसको हम इंशाअल्लाह एटलीस्ट टू हरका लंबा करेंगे क्योंकि यह आमद आया है और नून पर साकिन लगेगा। क्यों? क्योंकि फतहा जब भी वक्त करते हैं और वो लास्ट का लेटर फतहा से एंड हो तो उस लेटर को हम साकिन में बदल कर पढ़ते हैं। फतहा साकिन में बदलेगा तो जैसे ही साकिन में बदलेगा तो हम देखेंगे कि क्या यहाँ पर मदुल आरदली सुकून अप्लाई हो सकता है। उसकी शर्तें क्या हैं? पहला वक्फ करेंगे क्योंकि मदुल आरदली सुकून सिर्फ वक्फ पर ही अदा होता है, वक्फ कर रहे हों। दूसरा क्या है कि साकिन लग रहा हो आरजी, तो हम फतहा को आरजी सुकून में बदल रहे हैं। और उससे पहले मद असली का होना ज़रूरी है, तो यहाँ पर यामद हो रहा है, मद असली है, तो यहाँ पर भी इंशाअल्लाह मदुल आरदली सुकून अप्लाई कर सकते हैं। जिसकी मकदार कितनी है, या तो दो या चार या छः करेंगे इंशाअल्लाह। ओके, हम चार रखेंगे ताकि कंसिस्टेंसी रहे और जो है पढ़ने में आसानी भी हो इंशाअल्लाह। तो इस सबको रिपीट करें। ويل للمطففين جي نيكست ايه देखते हैं। الذين اذا اكتالوا على الناس يستوفون الذين اذا اكتالوا अल्लज़ीना, इस हमज़तुल वस्ल पर हम फतहा लगा रहे हैं। क्यों? क्योंकि उसके बाद का लेटर लाम आया है तो हम इसको फतहा लगा कर पढ़ेंगे। इसको अल्लज़ी या उल्लज़ी नहीं बल्कि अल्लज़ीना, ज़ाल में कोई बजिंग साउंड नहीं, अल्लज़ीना पढ़ेंगी तो ये वर्ड चेंज हो जाएगा, इसका मीनिंग भी बदल जाएगा, या ये वर्ड जो है बेमानी हो जाएगा। ज़ाल को ज़ा में तब्दील ना करें, चेंजिंग ऑफ द लेटर इज़ लहने जली, तो चेंज ना करें। अल्लज़ीना अल्लज़ीना, दो हरका लंबा क्योंकि यहाँ मद असली आ रहा है, मद तबई है। अल्लज़ीना इज़ा, यहाँ पर देखें इज़ा ज़ाल पे है फतहा और उसके बाद एक अलिफ मद है। अगर हम इसको पढ़ेंगे और वक्फ करेंगे इज़ा पर तो पढ़ेंगे अल्लज़ीना इज़ा। अगर हम ज़ाल को काफ से मिला रहे हैं तो ये लेटर्स जो हमज़तुल वस्ल है और अलिफ मद है वो भी इग्नोर हो जाएगा। ज़ाल को काफ से विदाउट कोई स्ट्रेचिंग के मिलाएंगे, जैसे इज़क तालू, इज़क तालू, काफ पे थोड़ा सा हम्स करेंगे इज़क तालू। ता को दो हरका लंबा, लाम को दो हरका लंबा, दोनों जगह मद तबई हो रहा है, एक जगह अलिफ मद और एक जगह वाव मद हो रहा है। उसके बाद जो अलिफ है वो साइलेंट लेटर है, उसको नहीं पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। الذين إذا اكتالوا على الناس على الناس على, ये जो या आपको दिख रहा है ये अलिफ मकसूरा है लेकिन इसको हम नहीं पढ़ेंगे, जब स्टॉप करेंगे तो पढ़ेंगे। फॉर एग्जांपल हमने यहाँ से यहाँ तक स्टॉप किया तो पढ़ेंगे الذين إذا اكتالوا على على, हम इसको दो हरका लंबा करेंगे क्योंकि आप देखते होंगे जब भी इस तरह का या आता है जिसको हम अलिफ मकसूरा कहते हैं, इसके ऊपर हमेशा एक खड़ी ज़बर होती है क्योंकि उसको हम दो हरका लंबा करते हैं और ये या नहीं होता, अलिफ मकसूरा होता है। स्टॉप करेंगे तो हम इसको आला दो हरका लंबा ही पढ़ेंगे, लेकिन अगर हम मिला रहे हैं तो सेम नो साउंड वाली जो है रूल अप्लाई होगी। आलन्नासी الذين إذا اكتالوا على الناس, यहाँ पर हमज़तुल वस्ल और लाम शमसिया दोनों इग्नोर होगा। लाम को नून से मिलाएंगे, तजदीद है तो गुन्ना कंपलसरी करें, नून पे मुशद्दद हो तो गुन्ना करेंगे। और आप ये भी जानती होंगी तजदीद को निकालना और लगाना दोनों लहने जली हैं। ओके, लहने जली हो सकते हैं, ना निकालें। अलन्नासी, नून को दो हरका लंबा हम स्ट्रेच भी करेंगे और गुन्ना भी करेंगे। स्ट्रेच यानी लंबा खींचना, मद की तरह पढ़ना, उसको स्ट्रेचिंग कहते हैं। दो काउंट स्ट्रेच भी करेंगे, दो हरका लंबा खींच कर पढ़ेंगे और दो हरका लंबा गुन्ना भी होगा, यानी वन सेकेंड के लिए गुन्ना करें, वन सेकेंड के लिए स्ट्रेच करें। जैसे अलन्नासी, नून की आवाज़ जो है नाक में होल्ड रहेगी वन सेकेंड के लिए। अलन्नासी यस्तौफून, यस सीटी की आवाज़ ज़रूर आएगी, यस्तौफून, त
ताऊ औ की साउंड आएगी। यहाँ पर वाउ साकिन वाउ लीन है, वाउ और या हुरूफ लीन और हुरूफ मद दोनों हैं। यहाँ पर इसको हुरूफ लीन कहेंगे क्योंकि उससे पहले के लेटर पे फतहा है। ताऊ औ की साउंड आएगी, इसको यस्तोफून ना पड़े, यस्तोफून। वाउ मद आया है, उसके बाद नून जिस पे फतहा है। वक्फ करेंगे तो साकिन लगाएंगे और मदुल अरद लिल सुकून यहाँ पर भी अप्लाई हो सकता है। तो इंशाल्लाह इसको रिपीट करें। الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون وإذا كالوهم وإذا واو के लिए हॉर्न गोल गोल करके ओपन करें। व दांतों का इस्तेमाल ना करें, जिस तरह फा को पढ़ते हैं उस तरह वाव को नहीं पढ़ेंगे। व होंठों को गोल करें, ओपन करें। व इज़ा दाल को दो हर कलम बा मदे तबई है। उसके बाद कालूहुम काफ को दो हर कलम बा लाम को दो हर का, क्योंकि दोनों जगह मदे तबई है। हुम हा को अक्सल हलक से पढ़ें, हुम ना पढ़ें, शार्प ना पढ़ें इंशाल्लाह। हुम बस तवाज़ से पढ़ेंगे, जो सीने के करीब हमारा हलक है वहाँ से इसकी आवाज़ आएगी। हुम ओके पस तवाज़ से निकलेगी। व इज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम औ वज़नूहुम, यहाँ पे कौन सी इदगाम हो रही है? हमने तजवीद क्लासेस में देखा था रिलेशनशिप बिटवीन द लेटर्स, जो लेटर्स के अंदर रिलेशन होता है वो क्या था? हमने देखा था कि एक लेटर और एक लेटर में भी मर्जिंग हो सकती है। जिस तरह हमने नून साकिन और मीम साकिन में इदगाम देखा है, उसी तरह लेटर्स के बीच भी हो सकती है। थ्री टाइप्स हमने पढ़े थे, उसमें पहला टाइप था मिसलैन यानी सेम लेटर्स, ओके या उसको मुतमसलैन भी कहते हैं। सेम लेटर्स आ जाएँ और पहला लेटर साकिन हो, दूसरा लेटर अगर मुतहर्रिक के साथ साथ मुशद्दद भी हो तो हम दूसरे लेटर को पढ़ेंगे, पहले लेटर को हम इग्नोर करेंगे। तो हम इसको औ वा नहीं पढ़ेंगे, अव वा हम इसको मिला देंगे। अव वज़नूहुम ओके, व इज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम अव वज़नूहुम। हमजा को वाव से मिलाएं, इस वाव को इग्नोर करें, सेम लेटर्स हैं, इदगाम में मिसलाइन होगा। अव वज़नूहुम वापे तजदीद, थोड़ा सा स्ट्रेस दें। अव वज़नूहुम ज़ा को एक हरका लंबा, अव वज़ा और इसके अंदर ज़रूर बजिंग साउंड आएगी और इस ज़ाल में नहीं आएगी, दोनों को ज़रूर डिफ्रेंशिएट करें। अक्सर मैंने देखा आप क्या करती हैं, इस ज़ाल को इस ज़ा की तरह पढ़ती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि लेटर्स चेंज हो जाते हैं, लेटर्स का बदलना लहने जली है। अव वज़नूहुम नून को दो हर कलम्बा, नूहुम मीम साकिन के बाद या आया है, तो इंशाअल्लाह हम इजहार शफवी करेंगे, मिला इनको दोनों को अलग अलग विदाउट कोई गुन्ना के पढ़ेंगे। हुम हुम इसको हम हुम युखसिरून नहीं पढ़ेंगे। अव वज़नूहुम युखसिरून युखसिरून ओके, मीम साकिन पे कोई गुन्ना नहीं। युखसिरून खौ को पढ़ेंगे, अक्सर मैंने देखा कि खौ को पढ़ते ही नहीं, हम इस तरह पढ़ते हैं युखसिरून युखसिरून। देखिए खौ कभी काफ की तरह लगता है, कभी कौफ की तरह, खौ की जो आवाज़ है वो ज़रूर आएगी। युखसिरून ज़्यादा भी नहीं कि वो युख लगे और कम भी नहीं कि वो युखसिरून लगे, ओके युखसिरून। रॉ हैवी होगा क्योंकि दुम्मा है, नून पे लगेगा साकिन, तो मदुल अरद लिल सुकून यहाँ भी अप्लाई हो सकता है। आप सब रिपीट करें। वइज़ा कालूहुम अव वज़नूहुम युखसिरून अला यज़ुन्नु उलाइका अन्नहुम मबऊसून अला यज़ुन्नु अला लाम को दो हर कलम्बा, यज़ुन्नु ज़ा के अंदर कोई बजिंग साउंड नहीं, ये जो ज़ा है ज़ाल की तरह ही पढ़ा जाता है। ज़ा और ज़ाल का मखरज सेम है, डिफरेंस क्या है कि ज़ाल एक लाइट लेटर है और ज़ा एक हैवी लेटर है। ज़ा के लिए अपनी ज़बान की जड़ को ऊपर उठाकर फुल माउथ लेटर है, तो मुँह भर के पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अला यज़ुन्नु यज़ुन्नु ओके, या लाइट होगा वो हैवी होगा, यो गुन्नु ना पढ़ें। अला या गुन्नु नून पे मुशद्दद दो हर कलम बा गुन्ना, उलाइका
उलाइका वाव को नहीं पढ़ा जाएगा। देखिए हम इसको उलाइका नहीं पढ़ रहे, उलाइका वाव साइलेंट लेटर है, इग्नोर किया जाएगा। अगर आप कोई और मुसव देखेंगे तो इस वाव पे गोल सा एक छोटा सा दायरा होगा लाइक अ जीरो, तो उससे हम पहचान लेंगे कि इसको नहीं पढ़ेंगे। उस्मानी मुसफ में अक्सर क्या होता है, जो लेटर्स को नहीं पढ़ा जाता उसके ऊपर जीरो साइन होता है, ओके, जीरो साइन यानी उसको हम नहीं पढ़ेंगे। लेकिन इंडो पाक वर्जन जो हम अब देख रहे हैं उसमें क्या होता है कि जो लेटर्स को पढ़ना नहीं होता उस पर कोई साइन नहीं होता, ना साकिन ना कोई हरका, तो हम उसको इग्नोर करेंगे। इस हमजा को लाम से मिलाकर पढ़ेंगे, यानी अलग अलग ही पढ़ेंगे बल्कि इस वाव को इग्नोर करेंगे। उलाइका मद वाजिब मुत्तसिल, क्योंकि हुरूफ मद, हुरूफ मद तो यहाँ क्या हो रहा है, मद असली हो रहा है, एक अलिफ सगीरा है लाम पर, तो हम इंशाअल्लाह इसको फोर हरका एटलीस्ट करेंगे। फोर टू फाइव हरका मकदार होती है मद वाजिब मुत्तसिल की, लेकिन चार करेंगे तो काफ़ी है। उलाइका उलाइका أنهم مبعوثون أن نون مشدد دو حركة لمبا غنة ميم ساكن کے بعد ميم آ جائے تو ادغام شفوی ہوتا ہے ادغام یعنی مرجنگ اوکے جس طرح ہم نے ابھی دیکھا نا کہ دو لیٹرز کس طرح سیم آ جائیں تو مرجنگ ہوتی ہے یہاں پر اسی طرح ميم اور ميم سیم ہیں یہ پہلا لیٹر ساکن ہے دوسرا جو ہے وہ متحرک کی صدت مشدد ہے تو ادغام ادغام شفوی کے ساتھ ساتھ ادغام مثلین کی بھی ایک مثال ہے نا ادغام مثلین یا متمثلین جو ہم کہتے ہیں اس کی بھی مثال ہے سیم لیٹرز آئے ہیں جس میں پہلا ساکن دوسرا ہے تجدید کے ساتھ حرکہ ہے تو انشاءاللہ ہم سیکنڈ لیٹر کو پڑھیں گے غنہ کے ساتھ یا ہم اس کو مرج کر دیں گے اٹ از اے بیٹر تھنگ ٹو سے کہ ہم ان کو مرج کر کے پڑھیں گے ادغام وتھ غنہ ہوگا انہم مبعوثون مب باپ ساکن قلقلہ کریں گے ضرور انشاءاللہ مبعوثون عین کو دو حرکہ لمبا اور عین کو مبعوثون نہ پڑھیں یہ جو بھی ورڈ ہے وہ بے معنی ہو جائے گا قرآن میں ایسا کوئی ورڈ نہیں جن میں جس کی کوئی میننگ نہ ہو تو ہم اگر قرآن کے ورڈز کو بے معنی کر دیں میننگ لیس کر دیں تو اٹ از لہنے جلی حرام مسٹیک ہے تو عین کو کلیئر پڑھیں مبعوثون نہ پڑھیں مبعوثون سا کو سین کی طرح نہیں سا و ذال تھری لیٹرز کا مخرج سیم ہے صرف ان کی پرنانسیشن ڈفرینٹ ہوتی ہے اور تینوں کے اندر کوئی سیٹی کی آواز نہیں آئے گی نو بزنگ اینڈ وسلنگ ساؤنڈس ان دا لیٹر ذا ز اینڈ ذا اوکے زبان کی نوک سے اس کو استعمال کر کے پڑھیں مبعوثون نون پہ ساکن ہوگا تو مد العارض لسکون اپلائی ہو سکتا ہے انشاءاللہ اس کو ریپیٹ کریں ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم ليوم يوم اس کو ليوم نہ پڑھیں يوم ایک ہی حرکہ لمبا ليوم نہیں بالکل بھی نہیں مدلین نہیں ہو سکتا مدلین کب ہوتا ہے جب میم پہ ساکن ہو تو ہم پڑھیں گے ليوم سٹاپ کر سکتے ہیں اس کو دو چار چھ حرکہ لمبا تک کر سکتے ہیں لیکن جب ملا کر پڑھیں گے تو ایک ہی حرکہ لیومن جی سسٹر آپ نے ٹھیک کہا یہاں پہ اظہار ہوگا تنوین کے بعد عین حرف حلقی آیا ہے تو اظہار کر کے پڑھیں گے لیومن نو غنہ لیومن عظیم عین پہ فتحہ ہے آ پڑھیں اس کو عظیم نہ پڑھیں عظیم بھی نہ پڑھیں بے معنی ہو جائے گا لیوم عظیم اللہ حبی رکھیں باقی سارے لائٹ میم کسرتین سینڈ ہو رہا ہے کسرتین جب بھی وقف کریں گے تو ساکن میں بدلتا ہے اوکے تو یہاں پر بھی مد العارض لسکون اپلائی ہو سکتا ہے ہم ٹو فور یا سکس کاؤنٹ سٹریچ کریں گے لیوم عظیم يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم یہاں پہ اس کو یوم نہ پڑھیں یوم يقوم قوف کو بہت ہی سافٹ رکھیں یقوم نہ پڑھیں اکثر لسان سے پڑھیں گے یقوم دو حرکہ لمبا کریں میم کو نون سے ملائیں گے حمزۃ البصر اور لام شمسیہ اگنور ہوگا یقوم الناس تجدید ہے غنہ کر کے پڑھیں دو حرکہ لمبا غنہ بھی ہوگا دو حرکہ لمبا سٹریچ بھی ہوگا مد بھی ہوگا یوم یقوم الناس لرب العالمین لربی راہوی کیونکہ فتحہ ہے
बा को लाम से मिलाएंगे, हमजतुल वस्ल को इग्नोर करेंगे। लिरब्बिल आलमीन, आइन को क्लियर पढ़ें और दोहर का लंबा करें, छोटा सा अलिफ सगीरा है, दोहर का लंबा होगा। आलमीन, नून पे साकिन लगाएंगे तो यहाँ पर भी मदुल आरिद लि सुकून अप्लाई हो सकता है। कल्ला इन किताब الفجار لفي سجين, कल्ला लाम को हम चार हरका या दो हरका दोनों कर सकते हैं, टू टू थ्री हरका भी कर सकते हैं और फोर टू फाइव भी, क्योंकि मद जायज़ मुनफसिल है, हमजा नेक्स्ट वर्ड के शुरू में आ रहा है हरफ़ मद के बाद, तो टू या फोर करें। कल्ला इन किताब, नून पे मुशद्दद दो हरका लंबा गुन्ना, इन किताब अल, बा को लाम से मिलाएं, हमजतुल वस्ल को इग्नोर करें। किताब अल फुज्जारी, जीम को दो हरका लंबा करेंगे और मैंने इसके बारे में आपको बताया था कि जीम पर थोड़ा सा हम्स होगा तो वो उर्दू का लटर चीम की तरह लगेगा, ये गलती ना करें, फुज्जारी ना पढ़ें। किताब अल फुज्जारी, फुज्जारी लफी सिज्जीन, लफी फा को दो हरका लंबा या मद है, मद असली है, सिज्जीन यहाँ पर भी जीम को हम्स के बिना पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तनवीन को कसरा की तनवीन है, साकिन लगाकर मदुल आरिद लि सुकून के साथ वक्फ करेंगे इंशाअल्लाह। नेक्स्ट देखते हैं, वमा अदराका मा सिज्जीन, वमा यहाँ पर भी मद जो है कौन सा मद हो रहा है, मद जायज मुफसिल, क्योंकि वमा वाव अलग वर्ड है, मा अलग वर्ड है, अदरा का अलग है ना, मा यानी हरूफ मद के बाद हमजा नेक्स्ट वर्ड के शुरू में आ रहा है, तो हम इसको मद असली की तरह भी पढ़ सकते हैं या हम इसको मद जायज मुफसिल की तरह 45 काउंट स्ट्रेच भी करेंगे। अदरा का, दाल पे कलकला करें, लाइट सा स्ट्रॉन्ग ना करें। अदरा का, रॉ को दो हरका लंबा क्योंकि अलिफ सगीरा है। अदराक मा, मा को दो हरका लंबा, सिज्जीन सेम थिंग, जीम में हम्स ना करें वरना चा की तरह साउंड करेगा। नून दो मतैन से हो रहा है, साकिन लगाएं, मदुल आरिद लि सुकून के तहत इसको भी हम दो या चार या छह हरका लंबा कर सकते हैं इंशाअल्लाह। वमा अदराक मा सिज्जीन किताबुम मरकूम, किताबुम, किता को दो हर कलम बा तनवीन के बाद मीम, तो इदगाम विथ गुन्ना होगा, हम इदगाम करेंगे दो हर कलम बा गुन्ना के साथ। किताबुम, ओके, यानी हमें नाक पे वन सेकंड के लिए आवाज होल्ड करेंगे। किताबुम मरकूम, रोसाकिन हैवी रखें इंशाल्लाह, उससे पहले फतहा है और उसके बाद हरफ मुस्तालिया भी है, तो रोसाकिन को हैवी जरूर रखेंगे। मरकूम, यहाँ पर कौफ को खौफ खौ की तरह या कैफ की तरह ना पढ़े, अपनी अक्सल लिसान से पढ़े इंशाअल्लाह। मरकूम, मीम पे साकिन लगेगा तो मदुल आरिद लि सुकून यहाँ पर भी अप्लाई हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं, वैलुन यौमाइज़िल लिल्मुकज़्ज़िबीन, वैलुन हम इसको वेलुन नहीं पढ़ेंगे, वाई आई की साउंड आएगी, या लीन हो रहा है, तनवीन के बाद या इदगाम वित गुन्ना, यरमलून में से एक है, इदगाम होगा लेकिन गुन्ना के साथ, दो हरका लंबा गुन्ना करें। वैलुन यौमाइज़िन, यौमाइज़िन नहीं, यौमाइज़िन, दाल तनवीन के साथ आया है दिन, और इसमें यौमाइज़िन ना पढ़ें, मतलब चेंज हो जाएगा, यौमाइज़िल, तनवीन को लाम से मिलाएंगे, इदगाम विदाउट गुन्ना होगा, यरमलून में से एक लेटर है ना, लाम और रॉ पे इदगाम होता है लेकिन गुन्ना नहीं होगा। यौमाइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, काफ को लाइट रखें, मुकज़्ज़िबीन, ज़ा पे तशदीद हो तो कभी कभी ज़ा बनने के चांसेस होते हैं लेकिन ना करें, लिल मुकज़्ज़िबीन, ओके, मुकज़्ज़िबीन ना पढ़ें। यौमाइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, वैलुन यौमाइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, الذين يكذبون بيوم الدين, الذين, हमें तो वस्ल पे फतह है क्योंकि उसके बाद लाम है, الذين, दाल को अज़ा की तरह ना पढ़े, मतलब चेंज हो जाएगा या ये मीनिंगलेस वर्ड हो जाएगा। الذين, दाल को दो हर कलम्बा, यूकज़िबून,
युकज़्ज़िबूना, सेम थिंग यहाँ पर भी दाल मुशद्दद है तो ज़ा बनने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, फिर भी आप ज़ा की तरह बजिंग साउंड के साथ ना पढ़ें। युकज़्ज़िबूना दाल को स्ट्रेस के साथ पढ़ें, बून बाक़ूदो हर कलम्बा वाव मदाया है, मद असली है, बी यौमी योमी ना पढ़ें यौमी, वाउलीन आया है, बियाउमी मीम को दाल से मिलाएं, अद्दीन का हमदतुल वस्त और लामी शमसिया कैंसिल हो जाएगा, बियाउमी दीन नून पे साकिन लगाएंगे तो मदुल आलिद सुकून अप्लाई हो सकता है। الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم वमा मीम को दो हर कलम्बा, युकज़्ज़िबु ज़ाल पे कोई बजिंग साउंड नहीं, युकज़्ज़िबु बिही यहाँ पे हा जो है मद्दे सिला कुबरा हो रहा है, हमने देखा हा ज़मीर पर जब भी इस तरह का जो साइन है वो आता है और उसके बाद हमजा नेक्स्ट वर्ड के शुरू में आता है तो ये मद्दे सिला कुबरा होता है वरना सुगरा होगा, तो इसको मद्दे मुनफसिल की तरह 4-5 भी कर सकते हैं या हम 2-3 भी कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह इसको पढ़ें। बिही इल्ला इल्ला तजदीद के साथ लाम को दो हर का लंबा करें, कुल्लू दोनों को दोनों के लिए होंठों को गोल करें, कुल्लू वरना कुल्लो हो जाएगा, कुल्लू मुअतदिन आइन जब साकिन पर आएगा तो बहुत ही इत्मीनान से पढ़ना है वरना वो झटके के साथ हमजा की तरह साउंड करेगा और हैवी साउंड करेगा, लाइट पढ़ें, मुअतदिन तनवीन के बाद हमजा इजहार करेंगे, मुअतदिन असीम असीम नहीं है असीम है, सा पे हम सीटी की आवाज़ नहीं लगाएंगे और मीम कसरतन सेंड हो रहा है, साकिन लगाकर मदुल आरिद सुकून के साथ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, तो इंशाअल्लाह हमने इसको कर लिया है, टाइम भी हो गया है तो जल्दी हम इसकी प्रैक्टिस करेंगे इंशाअल्लाह। आप सब अपने माइक्स को अनम्यूट कर लें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 جی سسٹر کوشش کریں کہ میرے بات پڑھیں ورنہ دوسری سسٹرز کو ڈسٹرب ہوگا بسم اللہ الرحمن الرحیم दोनों जगह रॉ को हैवी रखेंगे, हा को बहुत ही शार्प पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वैलुल लिल मुतफ़िफ़ीन ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ألا يظن
जी ये आला नहीं हमजा है अला पढ़ेंगे, वा में कोई भी बजिंग साउंड नहीं आएगी इंशाल्लाह और सा में सीट की आवाज नहीं आएगी। अला यगुन उलाइक अन्नहुम मबऊसून ليوم عظيم جی عین کو کلیئر کریں حمزہ کی طرح نہ پڑھیں اور غا کو زا کی طرح نہیں پڑھیں گے ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين كلا जी या तो हम इसको दो हर का लंबा भी कर सकते हैं कल्ला इन किताब الفجار لفي سجين कल्ला इन किताब الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ كِتَابٌ مَرْقُومٌ كِتَابٌ مَرْقُومٌ ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم وما يكذب به إلا وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ وَمَا يُكَذِّبُ بِهِ إِلَّا كُلُّ مُعْتَدٍ أَثِيمٍ جی الحمدللہ ہم نے اس کو کمپلیٹ کر لیا ہے اور ٹائم بھی ہو گیا ہے صرف فیو سیکنڈز باقی ہیں تو انشاءاللہ ہم اس میٹنگ کو اینڈ کریں گے اچھے سے پریکٹس کریں کل آپ انشاءاللہ تلاوہ بھی کریں گی
ओके तो हम इस मीटिंग को एंड करते हैं. सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलाम अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. जजाकुमुल्लाहु खैरा. जी वन तुम फिर जजाकुमुल्लाहु खैरा.